देखा दोस्तों, ये था नया दूसरे वाला वर्धमान थ्रेसर। उसका परफॉर्मेंस न्यू हॉलैंड 4710 में लगाया गया है। तो चलिए किसान वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। आशा करता हूँ ये जानकारी अच्छा लगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।